and gentlemen, Namaskar. Nanda Cultural Group presents Rajamaina Organized Mukesh Mahotsav में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं. आज की इस शुभ संध्या की शुरुआत भारतीय परंपरा के अनुसार ईश्वर वंदना के साथ हम करने जा रहे हैं. आए हुए सभी मेहमानों से ये नम्र निवेदन है, प्लीज जल्द से जल्द अपना स्थान ले लीजिए जिससे आज के इस खूबसूरत कार्यक्रम का आगाज हो सके. सबसे पहले पेश करते हैं ईश्वर वंदना. Once again, welcomes you all in this wonderful musical concert and the second part of Mukesh Mahotsav. आइए इस खूबसूरत शाम का आगाज करते हैं जिसे ऑर्गेनाइज किया है नंदा कल्चरल ग्रुप के मिस्टर राजू महिला ने. थैंक यू. नमस्कार. आज की इस खूबसूरत शाम में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं. बहुत ही खूबसूरत शाम नंदा कल्चरल ग्रुप की. आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम को बड़े ही दिल से ऑर्गेनाइज किया है हमारे ऑर्गेनाइजर मिस्टर राजू महिड़ा जी ने. मुकेश महोत्सव चल रहा है, आप सब जानते हैं, और आज मुकेश महोत्सव का दूसरा हिस्सा आप इंजॉय करने जा रहे हैं. माई सेल्फ परिशी वर्मा, आई एम द होस्ट ऑफ टूडेज ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल इवनिंग एंड आई एम रियली वेरी ग्लैड that I am a beautiful part of this wonderful concert jiska naam hai Mukesh Mahotsav. Iski tagline humne rakhi hai ke 60 geeton no sangeetmay jalso. Already 30 geeton humne hame sambhavi chukya chhe gai kal na program ma, ane aaje je kale hata ena thi totally different Mukesh ji na geeton tamari samaksh me raju karvana chhe. Mitro, Mukesh ji e bhartiya filmi sangeet ma etla bada varsho पोताना जीवन ना समर्पित कर्या छे अने एनी साथे साथे घणा बधा अनमोल गीतो पण आपणे भेट स्वरूपे आप्या छे जेमाना केटलाक तमे गईकाले माणी चुक्या छो. मुकेशजीनो गईकाले जन्मदिवस हतो, एना जीवन ने लगती घणी बधी वातो पण तमारी साथे ऑलरेडी शेर थई चुकी छे. आजे मात्र एज माहोल ने
આપણે કન્ટિન્યુ કરવાનો છે અને એ બર્થડેને આજે ફરીથી એકવાર સેલિબ્રેટ કરવાની છે. ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ હું કોંગ્રેચ્યુલેશન્સ કહેવા માંગીશ તમામ નંદા કલ્ચરલ ગ્રુપના મેમ્બર્સ અને નંદા કલ્ચરલ ગ્રુપના ઓનર રાજુભાઈ મહેડા અને જેટલા પણ એ સિવાય જેટલા પણ મહેમાનો અહીંયા આજે ઉપસ્થિત છે તમામનો હું આભાર માનીશ. કેમકે કોઈ પણ લેજન્ડરી કલાકારને કન્ટિન્યુઅસલી 2-3 દિવસ સુધી એમનો જન્મદિવસ મનાવાયો હોય એક કાર્યક્રમ રૂપે, એવું આજ સુધી મને નથી લાગતું કે અમદાવાદના ઇતિહાસમાં ક્યારેક થયું હોય. તો આ પ્રયત્ન માટે એકવાર જોરદાર તાળીઓ થવી જોઈએ, બિકોઝ આઈ પર્સનલી ફીલ દેટ મુકેશજી ડિઝર્વ્સ ઇટ. મુકેશજી કે ચાહને વાલે ઇતને સારે હૈ, ઇતની તાદાદ મેં હૈ કે સિર્ફ એક દિન તક ઉનકા જન્મદિન મનાના ઇટ્સ ક્વાઇટ ઇમ્પોસિબલ. ઉનકે ચાહને વાલો કે લીએ હમે 2 દિન ભી કમ લગ રહે હૈ. સો આઈ એમ રિયલી વેરી ગ્લેડ કે યે એફર્ટ હુઆ ઓર આપ સબને ઇસ એફર્ટ કો ઇતના સરાહા. આઈએ ઇસ ખૂબસૂરત શામ કો ફિર સે એક બાર મુકેશજી કે નામ કરતે હૈ, જહાં સે કલ કી મહેફિલ કો અધૂરા છોડા થા વહીં સે આજ ફિર સે હમ આગે બઢતે હૈ. ઓર ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી કે બહોત હી મશહૂર હમ સબ કે ચહીતે એસે મુકેશજી કે નામ આજ કી ઇસ ખૂબસૂરત શામ હમ કરતે હૈ. જૈસે કલ જો લોગ થે ઉન્હે પતા હૈ કે એક નહીં પર કે 2 આજ લીડિંગ કલાકાર હૈ જો મુકેશજી કી આવાજ કો રિપ્રેઝેન્ટ કરને વાલે હૈ, જિનમે સે પહેલે કલાકાર કો આજ મેં યહાં પર બુલાના ચાહતી હું. લેડીઝ એન્ડ જેન્ટલમેન, હમારે લીએ બહોત હી ગર્વ કી બાત હૈ કે આજ વો હમારે સાથ ઇસ મંચ પર હૈ. મેરે લીએ ગર્વ કી બાત હૈ કે મેં ઉનકે સાથ સ્ટેજ શેર કર રહી હું. મુકેશજી કે નગમો કો ઓર મુકેશજી કી યાદો કો જિંદા રખને કી જિન્હોને સાલો પહેલે કસમ ખાઈ થી, આજ વો કસમ ઉનકી સાકાર હો ચુકી હૈ, પૂરી હો ચુકી હૈ. કૈસે નોન સ્ટોપ 3 ઘંટે સોરી લગાતાર 130 ગાને 13 ઘંટો તક ગાને કે બાદ જિન્હોને ઇન્ડિયા બુક ઓફ રિકોર્ડ, એશિયા બુક ઓફ રિકોર્ડ, ગિનિસ બુક ઓફ રિકોર્ડ કે નામ પર વર્લ્ડ રિકોર્ડ બનાયા હૈ, એસે આપ સબ કે ચહીતે જિનકા નામ આપકી જુબાન પર રહેતા હૈ વૈસે કલાકાર કો મેં યહાં પર બુલાના ચાહુંગી. લેડીઝ એન્ડ જેન્ટલમેન, પ્લીઝ પુટ યોર હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર વોઇસ ઓફ મુકેશ, મિસ્ટર મુખ્તાર શાહ. જબરદસ્ત તાલીઓ સે ઉનકા સ્વાગત કિયા જાય દોસ્તો આજ કી ઇસ ખૂબસૂરત મહેફિલ મેં. મુકેશ જી કી કુછ ઓર અનમોલ યાદો કે સાથ વો આપકે સામને ઉપસ્થિત. નમસ્કાર, આદાબ, જય શ્રી કૃષ્ણ, જય જિનેન્દ્ર, જય સ્વામિનારાયણ, જય જલારામ, મહાદેવ, જય માતાજી, સત શ્રી અકાલ, જય ઝૂલેલાલ, ઓર કુછ ભૂલ રહા હું તો યાદ કરા દે. જય શ્રીનાથજી ઓર ભારત માતા કી જય. ઠીક, આપ સબકા બહોત બહોત સ્વાગત હૈ એક બાર ફર સે. યે પ્રોગ્રામ કલ ભી હમ લોગ યહાં પર કર રહે થે, મુકેશ મહોત્સવ. મુકેશજી કા જન્મદિન 22 જુલાઈ કો હોતા હૈ ઓર ઉસી દિન કો હમ યે કન્ટિન્યુઅસ 2 દિન સેલિબ્રેટ કર રહે હૈ. ધીરે ધીરે જૈસે ટિકિટ પે વૈસે વક્ત તો એક હી લિખા હુઆ હૈ, લેકિન થોડા સા લોગ અલગ અલગ ટાઈમ સમજ કે આતે હૈ તો ધીરે ધીરે આ જાયેંગે. 10-15 મિનિટ સબ કે ટાઈમ. આપકા બહોત બહોત સ્વાગત કરતે હુએ આઈએ ગાનો કી હમ શરૂઆત કરતે હૈ. પહેલા ગાના અનાડી ફિલ્મ સે, બાતે બીચ બીચ મેં હોતી રહેંગી. બહોત બહોત ધન્યવાદ આપ લોગો કા. સબ કુછ સીખા હમને ના સીખી હોશિયારી, સબ કુછ સીખા હમને ના સીખી હોશિયારી, સચ હૈ દુનિયા વાલો કે હમ હૈ અનાડી. દુનિયા ને દુનિયા વાલો
की होशियारी, सच है दुनिया वालों के हम हैं अनाड़ी। थैंक यू सो मच थैंक्स लॉट। दोस्तों, मुकेश जी के नगमों की आज जब हम बात कर रहे हैं, एक सवाल ऐसा है जो हमारे मन में अक्सर आता रहेगा कि मुकेश जी ने संगीत की शुरुआत कैसे की या मुकेश जी संगीत की तरफ आकर्षित कैसे हुए। बचपन में जब वो छोटे थे तब उनकी सिस्टर को म्यूज़िक सिखाने के लिए एक टीचर आते थे, और जब वो उनके सिस्टर को सिखाते थे तब मुकेश जी दूसरे रूम से छुप छुप के संगीत सुना करते थे। तब वो टीचर ने आइडेंटिफाई किया कि ये लड़का है, इसके अंदर एक कलाकार छुपा हुआ है और इसके अंदर संगीत को सीखने की एक बहुत ही बड़ी चाह है। और वही चाह, वही संगीत के प्रति लगाव जो उनको बचपन में था, वो उनको इस मकाम तक लेकर आया। 10th तक उन्होंने अपना एजुकेशन किया, उसके बाद वो इकोनॉमिकल एक्टिविटी में, काम धंधे में लग गए, पर फिर भी वो एक्सपीरियंस करते थे अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करने का, कई लोकल रिकॉर्डिंग्स भी किया करते थे। और एक्टर मोतीलाल जी थे जो उन्हें मुंबई लेकर आए, जब उन्होंने मुकेश जी की बहन की शादी में उनको गाते हुए देखा, तो यहाँ से उनकी जर्नी की शुरुआत होती है। और आइए एक और खूबसूरत नगमा हम आपके नाम करते हैं। मैंने तेरे लिए ही सात रंग के सपने चुने, सपने सुरीले सपने, मैंने तेरे लिए ही सात रंग के सपने चुने, सपने सुरीले सपने, कुछ हंसते कुछ गम के, तेरी आंखों बातें छोटी छोटी बातों की है यादें बड़ी, भूल नहीं बीती हुई एक छोटी घड़ी, छोटी बातें छोटी छोटी बातों की है यादें बड़ी, भूल नहीं बीती हुई एक छोटी घड़ी, जन्म जन्म से आगे बिठाई तेरे लिए
थैंक यू वेरी मच। दोस्तों, मुकेश जी की आवाज में एक कुछ ऐसे जज्बात, ऐसी फीलिंग्स कैद थी कि वो हर एक गीत के हर एक शब्द को जैसे जिंदा कर देते थे। यहाँ पर बैठे हर एक लोग मेरी इस बात से जरूर अग्री करेंगे जब वो अगला नगमा सुनेंगे। ये नगमा सुनते ही आपको सही मायनों में ये महसूस होगा कि इस गीत के हर एक अल्फाज को, हर एक शब्द को मुकेश जी ने और लता जी ने अपनी आवाज से जिंदा कर दिया है। इस कदर जिंदा किया है कि हमें लगता है कि जैसे ये हमारी जिंदगी से जुड़े हुए शब्द हैं, कहीं ना कहीं हमारी जिंदगी इन शब्दों के आस पास घिरी हुई है। वन ऑफ द बेस्ट फिलोसॉफिकल सॉन्ग संग बाय मुकेश जी एंड लता जी। आज की इस खूबसूरत शाम में हमारे दोनों लीडिंग वॉइस ऑफ मुकेश को सपोर्ट करने यहाँ पर मौजूद हैं गुजरात की बहुत ही जानी मानी रिस्पेक्टेड कलाकारा वॉइस ऑफ लता। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर दिस वेरी ब्यूटीफुल वॉइस, ज्योति कृष्ण। अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ज्योति जी। और वो आज की इस खूबसूरत शाम में मुख्तार जी का साथ देकर आज के कार्यक्रम के पहले ड्यूएट नगमे को अंजाम देंगे।
आवाज से सजा गाना हमने सुना, लेकिन अब बारी है उस गाने को सुनने की जिसमें मुकेश जी का टोटली अलग अंदाज आपको नजर आएगा, जिसमें थोड़ा सा फन है, थोड़ी सी मस्ती है, थोड़ा सा रोमांस है, थोड़ा सा नटखटपन भी है। और जनरली मुकेश जी ने इस तरह के लगभग कम गाए हैं, पर जितने भी गाए हैं बहुत ही खूबसूरत है। अब मैं उस कलाकार को यहाँ पर बुलाना चाहूँगी दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा था कि आज दो कलाकार हैं जो मुकेश जी की आवाज़ को रिप्रेजेंट करने वाले हैं, जिनमें से पहले कलाकार मुख्तार जी से आपकी मुलाकात हो चुकी है, पर अब बारी है उस शख्स को बुलाने की जो भी वॉइस ऑफ मुकेश है, मुकेश जी के नगमे बड़े ही दिल से गाते हैं और बहुत ही दिल से मुकेश जी के नगमों को लोगों तक पहुंचाते हैं। और मैंने उनका एक नाम रखा है और वो नाम है वंस मोर आर्टिस्ट। वो जब भी स्टेज पर आते हैं हमेशा वंस मोर लेके जाते हैं, लोगों का दिल चुरा कर लेकर जाते हैं। तो आज भी आप सबका दिल चुराने के लिए मैं उन्हें यहाँ पर बुला लेती हूँ। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर नेचुरल वॉइस ऑफ मुकेश, मिस्टर सलीम मलिक। अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज एवरीबॉडी फॉर मिस्टर सलीम मलिक। गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन, सबसे पहले आपको मुकेश जी की जो आज जन्मदिन का महोत्सव है, मुकेश महोत्सव, बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, शुभकामनाएं आप सबको। मेरी आज खुशकिस्मती है कि मैं आज ऐसे आर्टिस्ट के साथ हूँ जिनका मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ और पिछले 25-30 सालों से मुकेश जी की आवाज़ को जिंदा और ताज़ा रखने में जिनका बहुत बड़ा श्रेय है, वो है मिस्टर मुख्तार शाह। और कल भी मैंने कहा था कि एक और बहुत बड़ा नाम है हमारे कमलेश अवस्थी जी, कि जिनकी वजह से आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और मुकेश जी के गाने आप सुन रहे हैं। तो कल से मुकेश महोत्सव तो शुरू हो ही चुका है और आज दूसरा दिन है, हम लोग मना रहे हैं। तो मैं आपको एक बहुत मेरी पसंदीदा नगमा है राज कपूर साहब का, मस्ती भरा नगमा है, वो आपके सामने पेश करता हूँ। थैंक यू। गंगा और तेरे मन की जमुना का, बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं। मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का, बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं। अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं। कोई और जमाना
कभी कम होगा के नहीं, बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं, मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का, बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं, अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं। आप सबको पता है कि इनिशियली जब मुकेश जी ने अपने गाने की शुरुआत की तब वो KL सहगल साहब को अपना आइडल मानते थे और उन्हीं के अंदाज में गाना गाते थे, और मुकेश जी नहीं जब किशोर जी ने भी गाना शुरू किया तब भी वो सहगल साहब को ही कॉपी करते थे, क्योंकि सहगल साहब जिस अंदाज से गाते थे लोग उनके इन्फ्लुएंस में आ जाते थे, उनकी अदा ही ऐसी थी, उनकी स्टाइल ही ऐसी थी। लेकिन जब दिल जलता है ये गाना सहगल साहब ने सुना, वो खुद शौक हो गए कि मैंने ये गाना कब रिकॉर्ड किया। जेंटलमैन, हमारे सभी सिंगर्स को अब तक जो बहुत ही स्ट्रांगली सपोर्ट कर रहे हैं, वैसे हमारे सभी म्यूजिशियंस के लिए एक बार ज़बरदस्त तालियां होनी चाहिए, मिस्टर संदीप कृष्ण और उनकी पूरी फैंटास्टिक टीम। दोस्तों ये गाना लक्ष्मीकांत परलाल जी का संगीतबद्ध किया हुआ था जो अभी हमने सुना। लक्ष्मीकांत परलाल जी की ये खासियत थी कि कोई भी गाना हो उसे इतना खूबसूरती से, म्यूजिक अरेंजमेंट जो इतना खूबसूरत होता था, खास तौर पर जो रिदम है, इंडियन रिदम जिसे कहते हैं, ढोलक है, तबला है, उसकी बीट्स वो इतनी खूबसूरत अंदाज से वो डालते थे अपने संगीत में, अपने गीतों में, कि अपने आप जब भी वो बजते थे तो अपना ऐसे हम डोलने लगते हैं गीत के साथ, झूमने लगते हैं। इस तरह की फीलिंग अक्सर आने लगती है जब लक्ष्मीकांत परलाल जी के गाने सुनते हैं। और मैं चाहूँगी कि हमारे रिदम सेक्शन के लिए एक बार ज़बरदस्त तालियाँ होनी चाहिए फॉर प्लेइंग सो ब्यूटिफुली, बहुत ही सिंग के साथ वो लोग प्ले करते हैं, सो थैंक यू वेरी मच। अगला जो गाना हम आपको सुनाने जा रहे हैं ये एक ऐसा गीत है, आज इस महोत्सव में बहुत सारे ऐसे गीत होंगे जो शायद लाइव स्टेज पर आप पहली बार सुन रहे होंगे या दूसरी बार सुन रहे होंगे, लेकिन ये एक ऐसा गाना है जो मुकेश जी के करियर का बहुत ही इंपॉर्टेंट गाना है, क्योंकि इस गीत के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फिल्म रजनीगंधा का ये अनमोल गीत सलील चौधरी साहब का संगीत था, और आज मुख्तार जी आपको भी मैं बताना चाहूँगी और मैं पूरी ऑडियंस को भी ये बताना चाहूँगी कि हमारे एक बहुत ही अच्छे म्यूज़िक लवर और वेलविशर है, और उनकी तरफ से आज यहाँ पर वृद्धाश्रम से बहुत सारी महिलाएं यहाँ पर आई हैं, और मैं नाम बाद में अनाउंस करती हूँ, पहले उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी क्योंकि आज वो यहाँ पर आए हैं और उनके पिकअप और ड्रॉप दोनों की फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड की गई है, और ख़ास तौर पर आज उनको इस मुकेश महोत्सव का हिस्सा बनाया गया है। तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी मिस्टर बटाकावाला, आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, थैंक यू वेरी वेरी मच कि आपने ये काम किया और हमें भी इन लोगों को सर्व करने का मौका दिया, थैंक यू वेरी मच। एंड नाउ प्रेजेंटिंग द नेशनल अवार्ड विनिंग सॉन्ग।
बार यूं भी देखा है, ये जो मन किसी मरेगा है, मन तोड़ने लगता है, अनजानी प्यास के पीछे, अनजानी आस के पीछे, मन दौड़ने लगता है। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट। दोस्तों, शास्त्रीय संगीत की जब भी बात आती है तब अक्सर कोई भी म्यूजिक डायरेक्टर या कोई भी फिल्म मेकर अक्सर या तो मनाड़ी जी के बारे में सोचता है या तो रफी साहब के बारे में सोचता है। हम भी अगर शास्त्रीय संगीत की बात अगर छेड़ दें तो फिल्म इंडस्ट्री के ये दो नाम ही हमारे जहन में आते हैं। कभी हमने मुकेश जी को शास्त्रीय संगीत के साथ जोड़कर देखा ही नहीं है, पर मुकेश जी ने भी फिल्म इंडस्ट्री में कुछ ऐसे गाने गाए हैं जो शास्त्रीय संगीत पर आधारित है, इंडियन क्लासिकल बेस्ड है, और ऐसा ही एक बहुत ही खूबसूरत नगमा अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं। सुनने में तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है क्योंकि जिस तरह से शास्त्रीय इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया है बहुत ही बखूबी किया गया है, जिस तरह से सितार तबला इस गीत में बजा है, इट्स वेरी ब्यूटिफुल। और अपार्ट फ्रॉम दैट ये एक डांसिंग नंबर है, वहीदा रहमान जी पे पिक्चराइज ये गाना है, जिस अंदाज से वैदा जी ने नृत्य किया है उसमें सेमी क्लासिकल, और जो अदायकी है उनकी और इवन द बैकग्राउंड डांसर्स ऑफ दैट सॉन्ग इज रियली रियली वेरी फैंटास्टिक एंड ग्रेसफुल। गाना जब आप सुनेंगे तब आपको पता चलेगा कि वो गाना कौन सा है, पर मैं रिक्वेस्ट भी करूँगी कि वो लाइन जो है जो सलीम जी आकर आपको सुनाएंगे वो लाइन आप याद रखिएगा, घर जाके सबसे पहले जब भी वक्त मिले इस गाने को यूट्यूब पर ज़रूर देखिएगा, ये गाना देखने में भी उतना ही खूबसूरत है। यू विल डेफिनेटली फॉल इन लव विद दिस सॉन्ग। आई रिक्वेस्ट मिस्टर सलीम मलिक टू प्रेजेंट दिस वेरी यूनिक सॉन्ग फॉर ऑल ऑफ यू। Ah, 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 ah.
ठुमत वाली ना ठुमक ठुमक चली जाए, ठुमत वाली ना ठुमक ठुमक चली जाए, इन कदमों के जिस ताजिया ना झुक जाए, इन कदमों के जिस ताजिया ना झुक जाए, मत वाली ना ठुमक ठुमक चली जाए। मतवाली ना ठुमक ठुमक चली जाए, इन कदमों पे किस ताजिया ना झुक जाए। गई दिल की कटारी आंखें, मुस्काए शर्माए झुक जाए, मतवाली ना ठुमक ठुमक चली जाए, इन कदमों के जिस ताजिया ना झुक जाए, इन कदमों पे जिस ताजिया ना झुक जाए, मतवाली ना ठुमक ठुमक चली जाए। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट। दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कल के प्रोग्राम में भी यहाँ पर मौजूद थे और आज भी यहाँ पर मौजूद हैं। कुछ गेस्ट ऐसे हैं जो सिर्फ आज के प्रोग्राम में प्रोग्राम के लिए यहाँ पर आए हैं। तो जो आज आए हैं उनको शायद ऐसा लगेगा कि अगर मुकेश महोत्सव है तो बहुत सारे ऐसे पॉपुलर नगमे भी हैं, तो वो क्यों आज के इस प्रोग्राम में सम्मिलित नहीं किए गए जो सब लोगों को ज़्यादा पसंद है। तो मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि ऑलरेडी इससे पहले राज कपूर नाइट हो चुकी है जिसमें भी मुकेश जी के गाने हमने ले लिए हैं। कल भी हम ऑलरेडी मुकेश जी के 30 सॉन्ग सुना चुके हैं और आज भी हम और 30 गाने हम आपको सुनाने जा रहे हैं, और ये एक भी मुकेश जी का गाना हमने रिपीट नहीं किया है और हम रिपीट करना नहीं चाहते हैं। तो मैं चाहूँगी कि इस सिलेक्शन के लिए एक बार ज़बरदस्त तालियाँ होनी चाहिए कि आप सोचें उस शो में अप्रॉक्स 25-26 गाने, कल 30 सॉन्ग्स, टुडे ऑल्सो वी आर गोइंग टू प्रेजेंट टोटली डिफरेंट सॉन्ग्स। तो हो सकता है कि कुछ गाने ऐसे हों जो आपके लिए नए हों, और अगर आपको ऐसा लगे कि आपका फेवरेट गाना नहीं आया तो वो और पहले आगे किसी शो में आ चुका होगा। शुरुआत में दिलीप कुमार साहब के लिए मुकेश जी प्लेबैक सिंगिंग किया करते थे और राज कपूर साहब के लिए रफ़ी साहब प्लेबैक सिंगिंग किया करते थे, पर जैसे वक्त गुजरा पता नहीं क्या हुआ, दिलीप साहब ने रफ़ी साहब को चुन लिया और राज कपूर साहब ने मुकेश जी को चुन लिया, और तब से राज कपूर साहब और मुकेश जी की जो जोड़ी है वो अनमोल जोड़ी बन गई, और उस अनमोल जोड़ी का एक अनमोल नगमा इमॉर्टल सॉन्ग अब हम आपको सुना रहे हैं। आई रिक्वेस्ट मिस्टर मुख्तार शाह टू बी हियर, थैंक यू। Thank you.
कहाँ गए वो दिन, कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिछाएंगे। जाने कहाँ गए बराबर गायु छे। इस गाने में वैसे 5 अंतरे लिखे गए थे। ये 2 अंतरे जो हैं ये आमतौर से रिकॉर्ड में आप लोग सुनते हैं, 3 अंतरे ऐसे हैं जो आप लोगों को सुनने नहीं मिलते हैं, तो एक ऐसा अंतरा गाते हैं। जी वायलिन गए वो दिन, कहते
नजरों को हम बिछाएंगे। जाने कहाँ गए वो दिन, कहते थे तेरी राह में, नजरों को हम बिछाएंगे। चाहे कहीं भी तुम रहो, चाहेंगे तुमको उम्र भर, तुमको न भूल पाएंगे। थैंक यू वेरी मच। और मुझे लगता है कि ये लाइन मुझे मुकेश जी को डेडिकेट करनी चाहिए कि चाहे कहीं तुम रहो, चाहेंगे तुमको उम्र भर, तुमको ना भूल पाएंगे। और सही मायनों में मुकेश जी को भूल पाना इज इम्पॉसिबल। जिंदगी के हर मोड़ पर हम उन्हें याद करते हैं, खासतौर पर उनके नगमों के जरिए। अगला नगमा इससे भी ज़्यादा खूबसूरत नगमा। इस नगमे की खासियत है इस नगमे के अल्फाज, इस नगमे के बोल जो लिखे हैं कवि श्री भरत व्यास जी ने। 1950s और 60s के दशक में उन्होंने बहुत ही खूबसूरत गाने लिखे भारतीय फिल्मी संगीत के लिए, जिनमें सबसे मशहूर गाना ए मारिक तेरे बंदे हम जैसे कई खूबसूरत गाने उन्होंने लिखे हैं। और अब जो गाना हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो भी उनका लिखा हुआ बहुत ही मशहूर गाना है। तो आइए इस गीत का आनंद लेते हैं और उसके हर एक शब्द का अनुभव करते हैं। ये भी एक ऐसा गाना है जो आप सबको बेहद पसंद है, आइए सुनते हैं। सारंगा तेरी याद में, सारंगा तेरी याद में, नैन हुए बेचैन, ओ सारंगा तेरी याद में, नैन हुए बेचैन, ओ मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रे, ओ सारंगा तेरी याद में। मेहंदी लगी थी पा,
रंग तुम्हारे तो घड़ी बीत गए जो पल संग तुम्हारे तो घड़ी बीत गए जो पल जल भर के कार्यक्रम ना मेन स्पोंसर रियोलम ना श्री पंकज भाई ठक्कर नो हूँ खूब खूब आभार मानु और एम जोरदार तारीओ थी जो अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉस और साथ आज अपनी वच्चे संगीत क्षेत्र खूबज जाणीता एवं व्यक्तिओ जो संगीत ने खूबज जाने से माने पण छे अने दरेक प्रोग्राम में दरेक कलाकार उत्साह वधारवा माटे उपस्थित रहे छे अने राजू भाई आज जो गेस्ट ने स्पेशली इन्वाइट कर स्वागत करूँ छूँ SEMF ना श्री शंकर जयकिशन फाउंडेशन ना श्री चिराग भाई श्री वत्सल भाई ते उपरांत श्री अमोल भाई दलाल श्री सौरीन भाई झरमरवाला श्री प्रवीण भाई वोरा श्री जिगर भाई शुक्ल श्री अजय भाई भीमाणी जिग्नाबेन आ सौनो खूब खूब आभार मानु छूँ थैंक यू सो वेरी मच फॉर ऑलवेज सपोर्टिंग अस एंड लविंग अस थैंक यू वेरी मच अब की बार एक और बहुत ही खूबसूरत नगमा मैं सलीम जी और ज्योति जी से यहाँ पर रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप सबको सुनाए अ वंडरफुल सॉन्ग फ्रॉम द फिल्म हरियाली और रास्ता
अगला नगमा जो हम आपको सुनाने जा रहे हैं, ये भी एक सेमी क्लासिकल फ्लेवर का गाना है। जिस फिल्म से ये गीत है उस फिल्म में 16 गाने थे और सारे के सारे गाने किसी ना किसी राग पर या शास्त्रीय संगीत पर आधारित थे, क्योंकि इस फिल्म का नाम है संगीत सम्राट तानसेन। पहले एक फिल्म थी तानसेन जिसमें सारे गाने तलत महमूद साहब ने गाए थे, उसके बाद बनी संगीत सम्राट तानसेन जिसमें बहुत सारे गाने मुकेश जी ने गाए। राग सोहनी पर आधारित ये बेहद खूबसूरत नगमा अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं। अब है
Thanks a lot. Please thoda sa suna dijiye. Second antra. Very much. Thanks a lot. And now it's time for another beautiful number. Before we move on to the next song, next show of Nanda Cultural Group is on 30th July. A next karyakram che, jenu naam che Rafi Shraddhanjali no karyakram che. Rafi sahab no 4 kalak no show che. To jitla pan Rafi sahab na fans ahiya che, please note that ke show 4 kalak no che. Sharp 8:30 સ્ટાર્ટ થઈ જશે અને 12:30 એ પૂરો થશે. સો પ્લીઝ બી ઓન ટાઈમ અને તમારી ટિકિટ્સ, તમારા પાસીસ તમે પ્લીઝ કલેક્ટ કરી લેજો. થેન્ક યુ વેરી મચ. એન્ડ નાવ ઇટ્સ ટાઈમ ફોર અનધર ફેબ્યુલસ સોંગ ફ્રોમ ધ ફિલ્મ હિમાલય કી ગોદ મેં. ઓર યે એક એસી ફિલ્મ હૈ જિસકો 13th ફિલ્મ ફેર બેસ્ટ ફિલ્મ કા અવોર્ડ મિલા થા. ફિર સે એક બાર મનોજ કુમાર ઓન સ્ક્રીન ઓર ઉનકો પ્લેબેક દિયા મુકેશજી ને. યે ભી એક યાદગાર નગમા હૈ. આઈએ સુનતે હૈ. ઓર યે નગમા मेरा पर्सनल फेवरेट नगमा है. मैं बहुत दिल से गाता हूँ ये हमेशा. आपके सामने पेश.
अपने हाथों में हवाओं को गिरफ्तार न कर, अपने हाथों में हवाओं को गिरफ्तार न कर। मैं तो एक ख्वाब हूँ, इस ख्वाब से शाख से टूट के गुंचे भी कहीं खिलते हैं, और दिन जमाने में कहीं मिलते हैं। भूल जा जाने दे तकदीर से तकरार न कर, जो नगमा हम आपको सुनाने जा रहे हैं, जो कंपोजिशन हम आपको सुनाने जा रहे हैं, वो कंपोजिशन शंकर जयकिशन जी ने खास तौर पर मुकेश जी के लिए बनाया था। उनकी ये तहदिल से ये चाह थी कि ये कंपोजिशन अगर कोई गाए तो सिर्फ और सिर्फ मुकेश जी गाए। पर ये गाना जो है वो फिल्माने जा रहा था दिलीप कुमार साहब पर, तो दिलीप कुमार साहब ने कहा कि नहीं, मैं चाहता हूँ कि ये गाना तलत महमूद साहब गाए। तब उन्होंने डिसाइड किया कि अब कैसे तय करें, तब कॉइन छाला गया और तब मुकेश जी वो टॉस जीत गए और फिर फाइनली वो गाना शंकर जयकिशन जी ने मुकेश जी से गवाया। वो गाना कौन सा है, आइए हम आपको सुनाते हैं। रिक्वेस्ट मिस्टर मुख्तार शाह वंस अगेन ऑन स्टेज। वन ओके, हियर ही इज, एंड लेट्स हियर दिस वंडरफुल सॉन्ग फ्रॉम द फिल्म यहूदी। दिल से तुझको बेदिली है, मुझको है दिल का गुरु, तू ये माने के न माने, लोग माने दिल को तेरी ही तमन्ना, दिल
अनाउंसमेंट करियो कि नेक्स्ट प्रोग्राम छे 30 जुलाई, बट एमा थोड़ुक करेक्शन ए छे कि ए प्रोग्राम ए फुल्ली टिकट शो छे, पण नंदा कल्चरल ग्रुप ना जे मेंबर्स छे, आई रिपीट कि नंदा कल्चरल ग्रुप ना जे मेंबर्स छे, ए लोको ने जो फ्री मा ए शो जोवो होय तो तमने बालकनी नी टिकट्स अवेलेबल थई शकशे। एना माटे जो तमारे जोवो होय तो तमारे राजू भाई ने कॉन्टेक्ट करवानो छे। आई अगेन रिपीट के इट्स अ टोटल टिकट शो, पर नंदा कल्चरल ग्रुपना मेम्बर्स ने जो ये शो जवो होय तो बालकनी में तमने टिकट्स अवेलेबल थशे, दैट फ्री ऑफ कॉस्ट। अने जो तमारे जोवा आवु होय तो तमे राजू भाई ने संपर्क करी शको छो। थैंक यू वेरी मच। मुकेश जी ने अपने करियर के दौरान बहुत सारे गुजराती नगमे गाए हैं। आप सबको पता होगा कि उनकी जो वाइफ हैं वो गुजराती थी, इसलिए गुजरात के साथ उनका बहुत ही अनोखा रिश्ता रहा है। और इस गीत के लिए मैं ज्योति जी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वो यहाँ पर आएँ। मुख्तार जी, ज्योति जी साथ मिलकर आपको आज के इस प्रोग्राम का इकलौता गुजराती गाना सुनाने जा रहे हैं, जो मुकेश जी की जिंदगी का आखिरी रिकॉर्डिंग था। बड़े
एवरीवन, यहाँ पर बहुत ही छोटा सा इंटरवल है. गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन, नमस्कार. फिर से एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं मुकेश महोत्सव में. मैं चाहूंगी एक बार जबरदस्त तालियां होनी चाहिए आज के इस खूबसूरत शाम के लिए, मुकेश महोत्सव के लिए, हर एक कलाकार के लिए जो इतने प्यार से आप सबके लिए मुकेश जी की खूबसूरत यादों को लेकर आए हैं, आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं. मुकेश महोत्सव कंटिन्यूअसली 2 दिन से चल रहा है. बहुत सारे गाने हम आपको ऑलरेडी सुना चुके हैं और हमने आपसे वादा किया है कि हम 60 सॉन्ग्स आपको सुनाएंगे. हम कोशिश करेंगे कि वो वादे को हम निभा सकें. आई रिक्वेस्ट ऑल द प्रेस्टिजियस गेस्ट, प्लीज टेक योर सीट्स एंड लिसन टू मी केयरफुली. घना बधा लोगों ने मारा अनाउंसमेंट में कन्फ्यूजन हतू कि टागोर हॉल में क्या बालकनी है. दैट शो इज इन टाउन हॉल. टागोर हॉल में अलग शो है અને જે શો નું મેં અનાઉન્સમેન્ટ કર્યું છે એ ટાઉન હોલ ની અંદર છે. તો નંદા કલ્ચરલ ગ્રુપના મેમ્બર્સને જેમને 30 જુલાઈ નો શો જોવો હોય તે રાજુભાઈને સંપર્ક કરીને બાલ્કનીની ટિકિટ ફ્રીમાં લઈ શકે છે. થેન્ક યુ વેરી મચ. એન્ડ નાવ ઇટ્સ ટાઈમ ટુ બિગિન ધ સેકન્ડ હાફ ઓફ મુકેશ મહોત્સવ. ઓર આપકી ઢેર સારી તાલીઓ કે બીચ મેં આપ સબકે ચહીતે કલાકાર કો યહાં પર બુલાના ચાહુંગી. પ્લીઝ પુટ યોર હેન્ડ્સ ટુગેધર ફોર મિસ્ટર સાલેમ માલિક. जाऊं कहां बताए दिल, दुनिया बड़ी है संग दिल. चांदनी आई घर जलाने, सूझे न कोई मंजिल. जाऊं कहां बताए दिल, दुनिया बड़ी है संग दिल. चांदनी आई घर जलाने, सूझे न कोई नजर को आ रही हर कदम
कदम पर नजर जाऊं कहां बताए वेरी मच थैंक्स लॉट. दोस्तों इसके बाद एक और बहुत ही खूबसूरत रचना हम आपको सुनाने जा रहे हैं. ये थोड़ा सा डिफरेंट एक्सपीरियंस अब हम आपको देना चाहते हैं. सलीम जी को वैसे तो वॉइस ऑफ मुकेश और मुकेश जी के नगमों को गुनगुनाते हुए आपने देखा है, पर उनका एक अलग टैलेंट हम आपको दिखाने वाले हैं इस गीत में. और इस गीत में मैं उनका साथ देने के लिए आप सबकी चहेती मैं चाहूँगी ढेर सारी तालियों के साथ फिर से एक बार स्वागत किया जाए ज्योति कृष्ण जी का. ये एक ऐसी फिल्म का जिक्र मैं करना चाहती हूँ जिसमें हीरो ने एक कवि का किरदार निभाया है. जब भी किसी कवि का किरदार निभाना होता है तो जनरली मुकेश जी की आवाज़ को सिलेक्ट किया जाता है. क्यों? मैंने पहले ही कहा था कि उनकी आवाज़ में वो जज्बात हैं जो हर एक शब्द को जिंदा कर देते हैं. इसलिए अमिताभ बच्चन जैसे हैवी टोन वाले इंसान के लिए भी मुकेश जी को चुना गया जब उन्होंने फिल्म कभी कभी में एक कवि की भूमिका को निभाया. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जिंदगी तेरी नर्म जुल्फों की छांव में गुजरने पाती तो शादाब हो भी सकती है. ये रंजो गम की स्याही जो दिल पे छाई है तेरी नजर की शुआओं में खो भी सकती थी, मगर ये हो न सका. और अब ये आलम है कि तू नहीं तेरा गम तेरी जुस्तजू भी नहीं. गुजर रही है कुछ इस तरह जिंदगी जैसे इसे किसी के सहारे के आरजू भी नहीं. न कोई राह न मंजिल न रोशनी का सुराग भटक रही है अंधेरों में जिंदगी मेरी. इन्हीं अंधेरों में रह जाऊंगा कभी खोकर. मैं जानता हूं मेरे हम नफस मगर यूं ही कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है. थैंक यू. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है.
let's move on to the next song. And once again, I call upon stage, ladies and gentlemen, please put your hands together for Mr. Mukhtar Shah. दोस्तों अगला जो गाना हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो संगीतबद्ध किया है कल्याण जी आनंद जी साहब ने. और एक बार एक क्लासिकल शास्त्रीय संगीत के बहुत ही जाने माने कलाकार कल्याण जी आनंद जी भाई के रिकॉर्डिंग स्टूडियो में आए और तब मुकेश जी एक बहुत ही खूबसूरत गाना रिकॉर्ड कर रहे थे. तब वो शास्त्रीय सिंगर ने कमेंट किया कि जिनको होना चाहिए रिकॉर्डिंग पे वो नहीं है, जिनको इतना संगीत का ज्ञान है और जिन जो अनडिजर्विंग है, जिनको शास्त्रीय संगीत का इतना नॉलेज नहीं है, वो लोग गाने रिकॉर्ड कर रहे हैं. कल्याण जी आनंद जी साहब को बहुत बुरा लगा. उन्होंने कहा कि काम कीजिए, आप चंदन सा बदन गा के बताइए. उन्होंने गाया इतनी सारी मुर्कियाँ ली. उन्होंने कहा कि मैंने आपसे गाने के लिए कहा है, जिस तरह से मुकेश जी ने गाया है वैसा ही गा के दिखाइए. उन्होंने बहुत कोशिश की, वो नहीं गा पाए. और फिर कल्याण जी भाई ने कहा कि अब आप समझ लीजिए कि वो क्यों रिकॉर्डिंग स्टूडियो में है और आप क्यों रिकॉर्डिंग स्टूडियो के बाहर हैं. तो आइए अगला नगमा हम आपको सुनाते हैं, अ वेरी ब्यूटीफुल सॉन्ग. और मुख्तार जी, उन सभी लेजेंडरी जितने भी म्यूजिक डायरेक्टर्स का मैं नाम ले रही हूँ जो आज इस इंडस्ट्री में हयात हैं, उन सबके साथ वो शोज कर रहे हैं रिसेंटली. सो ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर देम. थैंक यू. को यहाँ पर आए और मुख्तार जी का साथ दें. दोस्तों अगर सच में हम किसी से बेइंतहा प्यार करते हैं तो उनकी हर एक बात से हमें प्यार हो जाता है.
और उनकी यही बातें हमारी जिंदगी जीने का एक बहुत ही खूबसूरत जरिया बन जाती है। आज एक और बहुत ही खूबसूरत रोमांटिक गाना आप सबका पसंदीदा फिल्म पारस से हम आपको सुनाने जा रहे हैं, आइए सुनते हैं। आपकी इजाजत हो तो मैं इन सबका थोड़ा सा छोटा सा तारुफ करवा दूं। फर्स्ट ऑफ ऑल तबला पर हमारे साथ हैं मिस्टर पार्थ त्रिपाठी, इनके लिए जबरदस्त तालियां होनी चाहिए।
तबला पर के बाजू में नेक्स्ट मिस्टर कमलेश रावी, बहुत ही सीनियर एंड रिस्पेक्टेड आर्टिस्ट है, मैं चाहूंगी उनके लिए भी जबरदस्त तालियां होनी चाहिए। एक और बहुत ही अच्छे कलाकार है मिस्टर दिनेश बैरवा, मैं चाहूंगी उनके लिए भी जबरदस्त तालियां होनी चाहिए। गाने में जितनी भी आप स्पेशल इफेक्ट्स सुनते हैं वो मिस्टर भाविक डाभे के ऑक्टोपेड से आती हैं। एंड वी हैव वेरी एनर्जेटिक ड्रमर मिस्टर बिपिन सोलंकी। वैसे आज मुकेश जी का कॉन्सर्ट है इसलिए वो थोड़े से मुकेश जी जैसा चेहरा कर बैठे हैं। एंड नाउ गिटार पर हमारे साथ है ऑन बेस गिटार मिस्टर समीप स्वाध्या। ऑन लीड गिटार वी हैव मिस्टर वासु जी के लिए ज़बरदस्त तालियां। एक फ्लूट पर बहुत ही रिस्पेक्टेड आर्टिस्ट हमारे इंडस्ट्री के यहाँ पर मौजूद हैं, मैं चाहूँगी शांतम दा के लिए ज़बरदस्त तालियां होनी चाहिए। ऑन कीबोर्ड वी हैव वेरी टैलेंटेड केनी। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर मिस्टर संदीप कृष्ण द मैन बिहाइंड द होल टीम, उनके लिए ज़बरदस्त तालियां होनी चाहिए। हमारे साउंड इंजीनियर रूपक साउंड के यहाँ पर जगदीश जी खुद यहाँ पर मौजूद हैं, चिंतन जी यहाँ पर हैं, तो उनका शुक्रिया अदा मैं करती हूँ। लाइट्स के लिए रमेश जरीवाला, सेट्स के लिए एन शैलेश, सिक्योरिटी के लिए किशोर जी और टागोर हॉल का जितना भी स्टाफ है, और टिकट बुकिंग के लिए पाटकर साहब, सबको मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। थैंक यू सो वेरी मच फॉर सपोर्टिंग अस। और इन सबसे ऊपर एक नाम जो आज के शो के हमारे ऑर्गेनाइजर हैं, मैं चाहूंगी एक बार दिल से तालियां होनी चाहिए फॉर मिस्टर राजू मैडा, वन ऑफ द फाइनेस्ट ऑर्गेनाइजर ऑफ अहमदाबाद। और जैसे ही मैंने कहा कि मैं नाम अनाउंस करूंगी वो गायब हो गए हैं। क्यों वो तो आप ही जानते हैं, मुझे नहीं पता। उन्होंने बोला आज तो मैं नहीं आऊंगा स्टेज पे और कहीं खो गए हैं, मिल नहीं रहे। एनी वेज लेट्स कंटिन्यू विद द मुकेश महोत्सव। वंस अगेन आई रिक्वेस्ट मिस्टर मुख्तार शाह टू कम ऑन स्टेज एंड सिंग वेरी पॉपुलर सॉन्ग संग बाय मुकेश जी। ओ महबूबा, ओ महबूबा, तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। वो कौन सी महफिल है जहाँ तू नहीं मौजूद, वो कौन सी महफिल है जहाँ तू नहीं मौजूद। ओ महबूबा, ओ महबूबा, तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल
के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। वो कौन सी महफिल है जहाँ तू नहीं मौजूद। ओ महबूबा तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। तेरे दिल के पास ही है मेरी मंजिल मकसूद। थैंक यू सो मच। फॉर द नेक्स्ट ड्यूएट सॉन्ग आई रिक्वेस्ट ज्योति जी कि वो मुख्तार जी का साथ दें। ये एक ऐसा गाना है जो बहुत सारे लोगों ने हमें फरमाइश दिया है। वैसे आज तो फरमाइश हम ले नहीं रहे हैं क्योंकि हमने जो डिसाइड किया है वही गाने हम सुना रहे हैं, पर फिर भी इस गाने के साथ बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनकी फरमाइश पूरी हो जाएगी और उनकी इच्छा जो है इस गाने को सुनने की वो भी पूरी हो जाएगी। आइए, गाना कौन सा है हम आपको सुनाते हैं। वेरी सोलफुल सॉन्ग। I hope you all will enjoy and definitely feel each and every word of this song.
वेरी मच. अगला नगमा सुनाने से पहले एक बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, जो सलीम जी ने अभी अभी मुझे बताई है, तो मैं आपके साथ वो शेयर करना चाहती हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री में जब ताल पे बहुत ही कम गाने बने हैं, लेकिन मुकेश जी ऐसे हैं कि जिन्होंने सबसे ज़्यादा गाने जब ताल पर जितने भी बने हैं उसमें मेजरली गाने मुकेश जी ने ही गाए हैं. ये एक बहुत ही खूबसूरत कंपोजिशन है, सेमी क्लासिकल बेस्ड रागा आधारित गाना है, इसलिए जब उसे प्रिसाइज टाइम पर सुनते हैं तो उस गाने को हम और भी ज़्यादा इन्जॉय करते हैं. इस गाने को यहाँ पर इस समय प्रस्तुत करने का ये भी एक हमारी सोच थी कि जैसे शाम आगे बढ़ेगी तो ये गाना आपको और भी ज़्यादा इन्जॉयमेंट देगा. तो आइए सुनते हैं. और कुछ क्लासिकल म्यूज़िक की बात निकली है तो मैं आज बता दूँ कि आज यहाँ पर शुभा मुग्दल जी की शिष्या और बहुत अच्छी क्लासिकल सिंगर पूजा वजीरानी जी यहाँ पर बैठी हुई हैं, तो ज़ोरदार, और उनके सामने मैं ये गाना गाऊँगा, तो थोड़ी हिम्मत अफजाई कीजिए मेरी. वैसे तो प्यार को बयां करने के कई माध्यम हैं,
लेकिन सबसे रोमांटिक माध्यम और एक ऐसा माध्यम जिसको हम सालों साल तक संभाल के रख सकते हैं, वैसा माध्यम था खत, जो आज इस मॉडर्न गैजेट के ज़माने में कहीं ना कहीं गुम हो चुका है। पर मैं चाहती हूँ कि फिर से एक बार हम उस दौर की ओर चलें, उस दिन को याद करें जब हमने किसी को खत लिखा था या फिर किसी का खत पाया था, और आज तक उस खत को, जिस खत को हमने संभाल के रखा है, उसी खत में लिखी खूबसूरत बातों को फिर से एक बार याद करते हैं और इस गीत का मजा लेते हैं।
यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट. सॉरी लेडीज एंड जेंटलमैन, पर आज हमारा जो कमिटमेंट है हमारी ऑडियंस से वो हमें पूरा करना है और 60 सॉन्ग्स का महोत्सव हमें कंप्लीट करना है. वी हैव लिमिटेड टाइम एंड अनलिमिटेड सॉन्ग्स टू प्रेजेंट, सो आई रिक्वेस्ट सलीम जी कि आप अगला नगमा सुनाएं. ये एक ऐसा नगमा है जो लाइव स्टेज पे बहुत ही कम सुनाया जाता है. इट्स अ वेरी रेयर प्रेजेंटेड सॉन्ग और मुकेश जी के कुछ चुनिंदा ऐसे नगमे जो अच्छे हैं पर लोगों तक नहीं पहुँचे उसमें से ये एक नगमा है. तो मैं चाहती हूँ कि आज सलीम जी इस गीत को आपके सामने प्रेजेंट करें और ये गीत भी आप मुकेश जी के फेवरेट्स गानों में आप उसको ले आएँ, ऐसा मैं चाहती हूँ. इत्मीनान से सुनिएगा, शायद बहुत सारे लोग इस गीत को पहली बार सुन रहे होंगे. सो एंजॉय दिस. में हम सब जानते हैं कि जोड़ियां बहुत मशहूर रही हैं, उसके बाद ट्रायोस भी बहुत मशहूर रहे हैं और हम उन जोड़ी ट्रायोस को हमेशा याद करते हैं कि एक्टर है, म्यूजिक डायरेक्टर है, सिंगर है, उनका ट्रायो है, या एक्टर और म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी है, या एक्टर और सिंगर की जोड़ी है, एक्टर एक्ट्रेसेस की जोड़ी है. पर कई बार कुछ नगमे इसलिए कामयाब होते हैं कि उसके पीछे एक बहुत ही सक्सेसफुल टीम होती है. हमारे सिंगर्स अच्छा गा सकते हैं क्योंकि हमारे पीछे ये पावरफुल टीम है. उसी तरह हर एक कामयाब गीत के पीछे एक टीम होती है और मैं एक टीम का यहाँ पर जिक्र करना चाहूँगी जिसमें सबसे पहला नाम आता है मुकेश जी का. उनके साथ जुड़ते हैं राज कपूर साहब और राज कपूर साहब के होमली म्यूजिक डायरेक्टर शंकर जयकिशन साहब और उनके साथ दिल से जुड़े हुए शैलेंद्र जी. ये सारी चीज़ें अगर एक साथ हो
तो आप समझ लीजिए गाना सुने बगैर ही सुपर डुपर हिट है, बिकॉज दिस कॉम्बिनेशन मेक द सॉन्ग्स इमॉर्टल. तो मैं चाहती हूँ कि आज इस चारों कलाकारों को हम दिल से याद करें और अगला नगमा हम आपकी नजर करें. For the next duet number, I request Jyoti ji ki wo yahan par aaye. Aur ye jo gana hai, which is picturized on a very unique pair, and that is Dharmendra ji and Meena Kumari ji. Bahut hi khoobsurat ye nagma hai. Is nagme ke liye chand line main kehna chahungi, chand lines main kehna chahungi. Agar aap sabko pasand aaye, waqt aur khushi tere gulam honge, ye pal ye pehlu tere naam honge. Waqt aur khushi tere gulam honge, ye pal ye pehlu tere naam honge. देखना कभी झुककर नीचे भी है हम सफर, देखना कभी झुककर नीचे भी है हम सफर, तेरे हर कदम के नीचे मेरे हाथों के निशान होंगे. एक बहुत ही खूबसूरत गीत हम आपके नाम करने जा रहे हैं, आइए सुनते हैं. का सा
सफर मेरे हम सफर वेरी मच, थैंक्स अ लॉट. दोस्तों इसके बाद भी जो गाना है वो भी आप सबको बेहद पसंद आएगा, क्योंकि ये भी एक ऐसा नगमा है. मैंने अक्सर देखा है कि जब ये गाना मुख्तार जी गाना शुरू करते हैं, बहुत सारे लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट आ जाती है और उनको लगता है कि अच्छा हुआ उन्होंने ये गाना गाया, हमें याद नहीं था कि ये खूबसूरत गाना हमें सुनना है. तो अब वो गाना हम आपको सुनाते हैं. मुकेश जी की जर्नी में अब तक कल्याण जी, आनंद जी, शंकर जयकिशन, लक्ष्मीकांत तारेलाल, नौशाद जी, इन सभी म्यूजिक डायरेक्टर का जिक्र हो चुका है, पर ये गाना जिन्होंने कंपोज किया है वो है आर डी बर्मन साहब. फिल्म मुक्ति का ये गाना है, ये भी बहुत ही खूबसूरत, दिल को सुकून देने वाला ये गाना है. आई रिक्वेस्ट हिम टू सिंग दिस ब्यूटिफुल सॉन्ग फॉर ऑल ऑफ यू. Thank you.
थैंक यू सो मच. आज के इस मुकेश महोत्सव में मैं चाहती हूँ कि हम तो दिल से मुकेश जी को याद कर रहे हैं, कब से अब उनके नगमे गुनगुना रहे हैं. मैं चाहती हूँ कि अब एक नगमा ऐसा सुनाया जाए जिसमें आप भी हमारा साथ दे सके, आप भी हमारे साथ गुनगुना सके, और जिस तरह हम उन्हें दिल से याद करते हैं आप भी कुछ गुनगुना कर उन्हें दिल से याद कीजिए, ऐसा मैं चाहती हूँ. मैं फिर से एक बार सलीम जी को यहाँ पर बुला लेती हूँ. और एक ऐसा गाना जो सही मायनों में हमें ये सिखाता है कि ज़िंदगी का मतलब क्या है, ज़िंदगी अगर होनी चाहिए तो किस तरह की होनी चाहिए. और सलीम जी, मैं चाहती हूँ कि आप हमारी ऑडियंस को भी मौका दें कि वो आपके साथ चंद लाइन गाकर मुकेश जी को दिल से याद कर सके. जी बिल्कुल. क्या बात है, एक बार फिर गाएंगे. किसी की मुस्कुरा, बहुत सुरीली ऑडियंस है भाई. मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में.
प्यार। सबके चेहरों पे हंसी देख रहा हूं मैं, सबके चेहरों पर। जीना इसी का नाम है, जीना इसी का नाम है। रियल थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच। थैंक्स अ लॉट ऑडियंस, थैंक यू वेरी मच हमें इतना प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट देने के लिए। आप हैं इसी वजह से हम इस मकाम पर खड़े होकर इस तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं गीतों को। तुमने देखा परी कि कितना सुर में गाया सबने, बहुत सुर में गाया। हमारी खुशकिस्मती है ऐसा ऑडियंस कभी कभी मिलता है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। एंड नाउ अगेन आई रिक्वेस्ट मिस्टर मुख्तार शाह वंस अगेन ऑन स्टेज। में चाहूंगी सलीम जी के लिए और मुख्तार जी के लिए, दोनों के लिए एक बार जबरदस्त तालियां हो जाए। जिस तरह से दोनों दिन उन्होंने इतने खूबसूरत गीतों की बौछार की है, वैसे अहमदाबाद में बारिश आई ना आई, पर थैंक यू अहमदाबाद में बारिश आए या ना आए, पर इन जैसे कलाकारों के सुरों की बारिश हमेशा होती रहती है। अगर आपको सच में भीगना है तो आप संगीत के सुरों से ज़रूर भीग सकते हैं। तो आइए, मैं चाहती हूँ कि मुख्तार जी आज की शाम का आप गा लीजिए। आज का ये जो प्रोग्राम है, राजू महिडा को मैं बहुत ही धन्यवाद देता हूँ कि इस जन्मदिन के मौके पर उन्होंने दो प्रोग्राम बैक टू बैक रखे और उनके क्लब के लोगों को दोनों दिन प्रोग्राम देखने का मौका मिला और 60 सॉन्ग्स मुकेश जी के हम लोगों ने इस दोनों प्रोग्राम में मिलकर परफॉर्म किए। तो थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग सच अ वंडरफुल ऑडियंस। मैं हमेशा वैसे कहता हूँ कि कोई कितना भी हो हंसी गायक, कामयाबी को पा नहीं सकता। सुनने वाले न हों अगर आगे, तो कलाकार गा नहीं सकता। आप हैं तो हम हैं, आप नहीं हैं तो हम कुछ भी नहीं हैं। तो आपका ये प्यार है और अब आखिरी गाना है, और ये आखिरी गाना जब मैं बोल देता हूँ तो कुछ लोग उठकर जाने लगते हैं। तो एक बार फिर से याद दिला दें कि जब हम लोग गा रहे होते हैं और जो लोग उठकर जाते हैं उनको रात को बहुत डरावने सपने आते हैं। तो मैं सलीम भाई को भी बुलवा लूँ स्टेज पर। ये मेरे एक बिल्कुल भाई की तरह एक कलाकार मित्र हैं मेरे, और बहुत कम वक्त में जिन लोगों ने बहुत शोहरत हासिल की है ऐसे ये एक कलाकार हैं। तो जो गाना है वो वैसा ही है जैसे कल मैं अकेला जाने वाला हूँ बेंगलोर, तो चल अकेला, चल अकेला तेरा मेला। ये लोग तो कल नहीं रहेंगे, कल वहाँ के साउथ इंडिया के हमारे सब आर्टिस्ट साथ में होंगे। तो उसी पर एक अंतरा सलीम भाई गाएंगे, एक अंतरा मैं गाऊँगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, थैंक यू।
आभारी हैं हम, जहां भी रहेंगे आपका प्यार, आपकी दुआएं, आपका आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ रहेगा।